السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وآله وسلم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولقد آتينا موسى الكتاب وقفينا من بعده بالرسل وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس أفكلما جاءكم رسول بما لا تهوى أنفسكم استكبرتم ففريقا كذبتم وفريقا تقتلون. محترم اور معزز دینی اور ملی بھائیو، معزز و معقر ناظرین و ناظرات، اللہ رب العزت کے فضل و کرم سے شعبہ دعوت و تبلیغ جماعت المسلمین محصلہ کے زیر اہتمام سلسلے تفسیر قرآن کا یہ مبارک عمل جاری و ساری ہے، اور رمضان المبارک کی بھلائیوں اور برکتوں سے بھری ہوئی ان گھڑیوں میں ہم اور آپ اس سلسلے سے جڑے ہوئے ہیں. شہر القرآن کے اس مبارک مہینے میں قرآن کو سمجھنے اور سمجھانے کا یہ سلسلہ چل رہا ہے. رب العزت سب کی محنت کو اور سب کے اعمال کو قبول فرمائے. آج کے اس درس میں آپ کے سامنے سورۃ البقرہ کی آیت نمبر 87 تلاوت کی گئی. اللہ رب العزت نے اس آیت مبارکہ میں ارشاد فرمایا، بے شک ہم نے موسیٰ علیہ السلام کو کتاب دی اور اس کے بعد ہم نے رسولوں کا سلسلہ جاری رکھا، اور ہم نے عیسیٰ ابن مریم علیہ السلام کو واضح دلائل دیے، اور ہم نے ان کی روح القدس سے تائید فرمائی، مدد فرمائی. جب جب تمہارے پاس کوئی رسول ایسی چیز لے کر آیا جو تمہارے مزاج اور تمہاری خواہشات کو قبول نہیں ہے، تو تم نے تکبر کیا، تم نے اکڑ بازی کی، تو کچھ لوگوں کو تو تم نے جھٹلا دیا اور کچھ لوگوں کو تم نے قتل کر ڈالا. میرے معزز و موقر بھائیوں اور بہنوں، ہم دیکھ رہے ہیں کہ اللہ رب العزت نے اس آیت مبارکہ میں بھی بنو اسرائیل کا تذکرہ فرمایا ہے، اور بنو اسرائیل پر اللہ رب العزت نے جو سب سے بڑی نعمت کی ہے اور نازل فرمائی اس کا تذکرہ کیا، مگر اس عظیم نعمت کے ساتھ ان کا کیا رویہ رہا اللہ رب العزت نے اس آیت مبارکہ میں ذکر فرما کر کے ان کی سرزنش کی ہے. اللہ تعالی نے بنو اسرائیل پر، یہودیوں پر سب سے بڑی نعمت یہ کی کہ موسیٰ علیہ السلام کو کتاب عطا فرمائی. موسیٰ علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے نبی بنایا، موسیٰ علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے رسول بنایا، اور آسمان سے کتاب نازل فرمائی، اور یہ انسانیت کے ساتھ اللہ رب العزت کی سب سے بڑی کرم فرمائی. آج بھی انسانیت کے اوپر اللہ تعالیٰ کی جو سب سے عظیم نعمت ہے، جس سے بڑھ کر کوئی نعمت نہیں، وہ اللہ کے نبی علیہ السلام کی رسالت اور نبوت اور آپ پر قرآن کا نازل ہونا. کیونکہ آسمانی کتاب ہی وہ کتاب ہوتی ہے کہ جس سے بندے زندگی گزارنا سیکھتے ہیں، اپنے رب، اپنے خالق، اپنے مالک کو پہچانتے ہیں، اس کے حقوق کو جانتے ہیں. کیونکہ سب سے بڑی کوتاہی اور غفلت یہ ہے کہ آدمی اپنے مالک اور خالق اور رب کو نہ جانے اور اس کے حقوق کو پامال کرے.
तो अल्लाह ताला ने फरमाया बेशक हमने मूसा अलैहिस्सलाम को किताब नाजिल फरमाई और उनके बाद रसूलों का सिलसिला जारी रहा। मूसा अलैहिस्सलाम के बाद हारून और बहुत सारे अंबियाए किराम, ज़ुल्किफ़्ल, अलियसा, यूनुस, फिर जो है बहुत सारे अंबियाए किराम को अल्लाह ताला नाजिल फरमाया। तो अल्लाह तबारक व तआला ने मूसा अलैहिस्सलाम को नबी बनाने के बाद नबियों और रसूलों का एक सिलसिला जारी रखा, यहाँ तक कि ईसा अलैहिस्सलाम को नबी और रसूल बनाया। तो अल्लाह ताला ने फरमाया हमने मूसा अलैहिस्सलाम को किताब अता फरमाई और रसूलों का एक सिलसिला उनके बाद जारी रखा और ईसा अलैहिस्सलाम को हमने वाज़ह दलाइल दी। अल्लाह अकबर। मूसा अलैहिस्सलाम को देखें तो अल्लाह ताला ने कितने वाज़ह दलाइल दिए, ईसा अलैहिस्सलाम को देखें तो अल्लाह ताला ने कितने वाज़ह दलाइल दिए, और एक कई कई दलाइल, कई कई मौजज़ात, और ऐसे मौजज़ात कि जिस पर पूरी दुनिया हैरान है और जिसका तोड़ पेश करने से आजिज़ और कासिर है, लेकिन फिर भी कुफ्र का रास्ता नहीं छोड़े उन्होंने। ईसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह तबारक ताला ने यह मौजज़ा अता फरमाया कि ईसा अलैहिस्सलाम मुर्दों को जिंदा कर देते थे। ईसा अलैहिस्सलाम के ज़माने में डॉक्टरी का पेशा बहुत उरूज पर था, बहुत उरूज पर था, लेकिन ऐसे ऐसे मरीज और ऐसे ऐसे बीमार जिनसे डॉक्टर थक हार चुके हैं, कोढ़ की बीमारी वाला मरीज, सफ़ेद दाग की बीमारी वाला मरीज ईसा अलैहिस्सलाम के पास आता, अपना हाथ फेरते, एकदम सही और तंदुरुस्त हो जाता। सफ़ेद दाग बीमारी वाले मरीज से सफ़ेद दाग ख़त्म हो जाता, कोढ़पन ख़त्म हो जाता, इतना वाज़े दलील। और ईसा अलैहिस्सलाम मिट्टी का परिंदा बनाते और उसमें फूंकते थे तो वो हकीकी परिंदा बनकर उड़ने लगता था। अल्लाह ताला ने इन सब चीज़ों का तज़किरा हमारे कुरान में किया है, बड़ी तफसील के साथ किया। और ईसा अलैहिस्सलाम लोगों को ये भी बताते थे कि तुम अपने घर में क्या खा करके आए हो, ये मौजज़ा भी अल्लाह ने दिया था, और ये भी बताते थे कि तुम्हारे घर में है क्या, जमा क्या किए हो। सुभान अल्लाह, अल्लाह ताला ने बयानात दिए, वाज़ह दलाइल दिए। तो ये वाज़ह दलाइल अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने ईसा अलैहिस्सलाम को दिए और उनकी खास मदद फरमाई रूहुल कुदुस से। रूहुल कुदुस से मुराद जिब्रील अलैहिस्सलाम है। रूह अल कुदुस, कुदुस से मुराद अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात मुबारक है। रूह की नस्बत अल कुदुस की तरफ है, यानी कुदुस की रूह जिब्रील अलैहिस्सलाम को रूहुल कुदुस इसलिए कहा जाता था कि जिब्रील अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला के अम्रे कुन से पैदा हुए थे। रूह अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का हुक्म, तो जिब्रील अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने अपने अम्रे कुन से पैदा फरमाया था, इसीलिए जिब्रील अलैहिस्सलाम को रूहुल कुदुस कहा जाता है। जैसे ईसा अलैहिस्सलाम को रूहुल्लाह कहा जाता है, अल्लाह की रूह। अल्लाह की रूह होने का मतलब अल्लाह तबारक व तआला ने ईसा अलैहिस्सलाम को नॉर्मल निज़ाम से हटकर अपने ख़ास हुक्म से पैदा फरमाया था। मरियम के पेट में, मरियम के रहम में ईसा अलैहिस्सलाम हमल की शक्ल में पैदा हुए और फिर बच्चे की शक्ल में उनकी पैदाइश हुई, जबकि मरियम को किसी मर्द ने हाथ नहीं लगाया था।
तो ये अल्लाह के ख़ास हुक्म से पैदा हुए थे ईसा अलैहिस्सलाम, जिनको रूहुल्लाह कहा जाता है। तो रूहुल कुदस से अल्लाह तबारक व तआला ने उनकी मदद फरमाई, यानी ईसा अलैहिस्सलाम के हाथ पर जो मोजज़ा ज़ाहिर होते थे और ईसा अलैहिस्सलाम जो बताते थे तुम क्या खा करके आए हो, तुम्हारे घर में क्या रखा हुआ है, इसमें जिब्रील अलैहिस्सलाम का ज़बरदस्त रोल था अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के हुक्म से। तो अल्लाह तबारक व तआला ने उसको उसी को यहाँ पर फरमाया कि अल्लाह तआला ने ईसा अलैहिस्सलाम की मदद रूहुल कुदस से फरमाई। तो ये तो अल्लाह का इनाम है, ये अल्लाह का इकराम है, ये अल्लाह का फ़ज़ल है, ये अल्लाह का एहसान है जो अल्लाह ताला ने यहूदियों पर, अल्लाह तबारक व ताला ने नसरानियों पर अपनी किताब के नाजिल करने की शक्ल और ईसा अलैहिस्सलाम को वाज़ह दलाइल देने की शक्ल में अल्लाह ने उन पर ये इनाम फरमाया। इस नेमत के आने के बाद, अल्लाह की सबसे अजीम नेमत मिलने के बाद कौम को क्या करना चाहिए, मूसा अलैहिस्सलाम की कौम को क्या करना चाहिए, ईसा अलैहिस्सलाम की कौम को क्या करना चाहिए, इन्होंने क्या किया कि झुठलाना शुरू कर दिया। नेमत का एतराफ़ तो छोड़ो और अल्लाह ताला पर ईमान तो छोड़ो, तकजीब शुरू कर दी। अल्लाह ने कहा अफकुल्ल मजाअकुम रसूलुम बिमा ला तहवा अनफुसुकुम इस्तकबरतुम, जब भी कोई रसूल तुम्हारे पास ऐसी चीज लेकर के आया जो तुम्हारे मिजाज के खिलाफ हो, तुम्हारी ख्वाहिश के खिलाफ हो, लियाज बिल्ला, तो तुमने अकड़बाजी की, तकब्बुर का रास्ता इनकार कर दिया, नहीं माना, नहीं माना। हाँ, जो अपने मन की बात है, जो अपने मर्जी की बात है, जो अपने फ़ायदे की बात है, वहाँ फौरन ईमान और तस्लीम का हवाला। और ये बुराई अल्लाह ताला हम सब को माफ़ करे, आज हमारे अंदर बहुत सारे भाइयों के अंदर सरायत की हुई है कि कोई अपने फ़ायदे की बात आती है, कोई शरीयत की आयत हदीस, तो आदमी बड़ा उसको ले उड़ता है, और अगर कोई बात उसके खिलाफ आती है कोई आयत और हदीस, तो उसको नहीं मानता है। अल्लाह ने फरमाया तुमने कुछ लोगों को तो झुठला दिया और तुमने कुछ लोगों को कत्ल कर डाला। यानी अल्लाह ताला ने नबियों और रसूलों का सिलसिला जारी किया, उन नबियों और रसूलों में से बहुतों को तुमने झुठला दिया, मूसा अलैहिस्सलाम को झुठला दिया, ईसा अलैहिस्सलाम को झुठला दिया, और अब बहुत से अम्बिया को कत्ल कर दिया, ज़करिया अलैहिस्सलाम को इन लोगों ने कत्ल कर दिया, यहया अलैहिस्सलाम कत्ल कर दिया, ईसा अलैहिस्सलाम के कत्ल के दर पे थे और कत्ल भी कर दिया उनके अपने अकीदे के मुताबिक, जबकि अल्लाह ताला ने अपने ख़ास रहमत से उनको जो है ज़िंदा बचा लिया। तो ये इनका हाल रहा। तो इस आयत करीमा में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने यहूदियों को अपने अमल पर नज़रसानी करने की दावत दी है और उसे तौबा इस्तिग़फ़ार करने की दावत दी कि तुमने इतना बड़ा जुर्म किया है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ कि रब्बुल इज़्ज़त हमें और आपको सबको अपने गुनाहों से तौबा इस्तिग़फ़ार करने की तौफीक अता फरमाए। हज़ा मा इंदी वल्लाहु तआला आलम वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वसल्लल्लाहु अला मुहम्मद वसल्लम तस्लीमन कथीरा वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।